इंडिया की पहली अप्रीला है जिसके अंदर हमने लगाया फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। तो भाई इतने सारे एग्जॉस्ट की आवाज सुनने के बाद आपको कौन सी अच्छी लगी ये वाली आप ना कमेंट में जरूर बताना है। और हेडर अपना ये वाला लगा है। पूरा फिट होने के बाद एक बार और आवाज सुनाएंगे, तब बताना आपको कैसी लगी इसकी आवाज। जो फुल सिस्टम किया है इसका ये रहा स्टॉक, और ये पूरी की पूरी हमने फुल सिस्टम कर दिया बाइक।